बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मुल्क की ताज़ा तरीन और बारिशों की अहम अपडेट के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। इस वीडियो में बात करेंगे एक नया लो प्रेशर बनने जा रहा है, ये कब तक बनेगा और पाकिस्तान में किस तारीख को ये दाखिल होगा, इसके हवाले से पूरी अपडेट दूंगा। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियोस को लाइक लाजमी किया करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। मौजूदा सूरत हाल पर गौर करें कि इस वक्त खलीज बंगाल में एक हवा का कम दबाव मौजूद है जो आइंदा 24 घंटों के दौरान या 48 घंटों में व्हील मार्क लो प्रेशर डिप्रेशन बन जाएगा। इसके बाद ये साइक्लोन गुलाब का रूप कर सकता है, लेकिन इस वक्त के मुताबिक ये सिस्टम खलीज बंगाल में साइक्लोन बन जाएगा। जब ये अंदीन साहिल पर लैंडफॉल करेगा तो फिर से कमज़ोर पड़ जाएगा और सीधा शुमाल मगरिब की तरफ हरकत करेगा। सेंट्रल इंडिया से जनूब मगरिब की तरफ सफ़र करेगा। जब गुजरात तक पहुंचेगा तो ये सर्कुलेशन की सूरत में दाखिल होगा, लेकिन जब ये समंदर में दाखिल होगा तो फिर से शिद्दत इख्तियार कर लेगा और साइक्लोन गुलाब का रूप में आ सकता है। लेकिन ये भी कहना कबल उस वक्त होगा क्योंकि ये अपना रास्ता बदल सकता है। मैं अपने मेंबरान भाइयों को आगाह करता चलूँ कि इस सिस्टम से जनूबी मशरकी सिंध में अच्छी बारिशें मुतवक्का हैं। सेंट्रल सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशें हो सकती है, लेकिन कुछ इंतज़ार करना पड़ेगा। ये बातें हम अपने मुशाहिदे मुताबिक कहते हैं, लेकिन जो रब्बुल आलमीन चाहेगा वही होगा। लेकिन कुछ मौसमी हालात देखकर हम आपको आगाह फराहम कर रहे हैं। अगर आपको हमारी वेदर अपडेट अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाजमी से लाजमी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियोस को लाइक किया करें। आप सब दोस्तों का शुक्रिया। आबाद रहें, खुश रहें और अपना ख्याल रखें। थैंक यू दोस्तों।